ये है दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी जो इंसानों तक की जान ले सकता है। कैसोवरी नाम के इस पक्षी को दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी माना जाता है। 12 अप्रैल 2019 को इस बर्ड ने अमेरिका के फ्लोरिडा में एक 75 साल के बुजुर्ग पर हमला कर दिया था। इस हमले में वो इतनी बुरी तरह घायल हुआ कि अस्पताल में उसकी मौत हो गई थी। ये आमतौर पर साउथ ईस्ट एशिया और ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। इनकी लंबाई 6 फीट 6 इंच तक हो सकती है। ये सबसे घातक हमला अपनी चोंच से नहीं बल्कि पैरों से करते हैं। इनके पैर बेहद ही मजबूत माने जाते हैं। वैसे तो ये काफी शर्मीले पक्षी होते हैं, पर जब इन्हें डर महसूस होता है तब ये अपने 12 सेंटीमीटर तक लंबे नाखून वाले पंजे को चलाते हैं और सामने वाले व्यक्ति पर घातक हमला भी करते हैं। इससे इंसान के अंदरूनी अंग डैमेज हो जाते हैं और इंटरनल ब्लीडिंग से इंसान की मौत हो जाती है।